इंग्लैंड के बर्मिंघम एयरपोर्ट पर एक प्लेन की हैरत अंगेज लैंडिंग का वीडियो सामने आया है। तेज हवाओं की वजह से लैंडिंग के वक्त प्लेन हवा में खतरनाक तरीके से हिलने लगा। पहले पायलट ने ये सोचा कि वो प्लेन की लैंडिंग करा दे, लेकिन रनवे पर उतरने से ऐन वक्त पहले पायलट ने अपना फैसला बदल दिया और प्लेन को हवा में ऊपर की ओर उड़ा दिया। इसके बाद पायलट ने फिर से लैंडिंग की कोशिश की। हवा की रफ्तार फिर से प्लेन को हिलाने लगी, लेकिन इस बार पायलट ने दिलेरी दिखाते हुए तेज हवा के बीच ही प्लेन को लैंड करा दिया।